السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فقال الله تبارك وتعالى لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم. تمام قسم کی تعریفیں وہ ستائشیں اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو مالک ارض و سما ہے, مالک یوم الدین ہے اور خالق کائنات ہے, اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو محمد عربی پر صلی اللہ علیہ وسلم, جنہیں اللہ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر زمین میں مبعوث کیا. میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں, اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری رمضان کی محنتوں کو قبول فرمائے, ہماری رمضان کی دعاؤں کو قبول فرمائیں, اور ہماری عبادتیں, ہماری نمازیں, ہماری جستجوئیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول فرمائے, اور ان کے بدلے ہمیں جہنم سے چھٹکارا عطا کریں. آمین یا رب العالمین. عزیز ساتھیو, بزرگو, ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام, اسلامی تاریخ میں جہاں مسلمانوں نے بہت سارے کارنامے اور کامیابیاں حاصل کیں, ان میں ایک اہم کامیابی یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے سمندروں میں سرپٹ کشتیوں کو چلایا, اور جن کے ذریعے سے اسلام کو دور دور تک پہنچایا. ہم گزشتہ کی کئی مجلسوں سے یہ دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کو اسلام پھیلانے کے لیے کیسے کیسے راستے آسان کیے تھے. ان میں سے ایک اہم راستہ یہ سمندر ہے. اس سمندر کے اندر مسلمانوں نے شروع میں عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, اور اس سے پہلے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, جب ان سے پوچھا گیا کہ سمندر میں کیوں نہ ہم ایک ناوی فورس بنائیں, تو عمر بن خطاب نے شروع میں منع کیا, کہا کہ سمندر خطروں سے خالی نہیں ہوتے. یہ کہہ کے عمر بن خطاب نے اس تعلق سے کچھ خاص اہتمام نہیں برتا, لیکن جب عثمان بن عفان کا زمانہ آیا تو عثمان بن عفان کے زمانے میں سمندری بیڑے اور ناوی فورسز کی ترقی ہوئی, اور مسلمانوں نے سمندر میں اتر کر اللہ کے دین کو پھیلایا, اور یہ چیز بہت زیادہ بڑی بنو امیہ کے زمانے میں اور بنو عباس کے زمانے میں. لیکن جیسے ہی عثمانی دور آیا تو عثمانیوں نے اس پر اپنا پورا زور لگایا, کیونکہ عثمانی سلطنت کی خوبی جیسے کہ آپ نے سنا, انہوں نے یورپ کے لیے دروازے کھولے اور یورپ کے دور دور علاقوں میں اسلام پہنچایا. یہ کام نہ بنو امیہ کے زمانے میں ہوا تھا نہ بنو عباس کے زمانے میں ہوا. یہ کامیابی کا سہرا بنو عثمان یعنی عثمانی خلیفوں کے سہرے جاتا ہے, سر جاتا ہے, کہ انہوں نے ان علاقوں کو جہاں یورپ ہے وہاں پر اسلام کو دور تک پہنچایا. عزیز ساتھیو, 1942 کے اندر جب ہٹلر کو خوب طاقت ملی تو ہٹلر نے اچانک ایک ایسا آپریشن کا اعلان کیا جس میں اس نے جتنے بھی دشمن ہیں ان سے بیک وقت لڑنے کا اس نے کام شروع کیا. ہوتا یہ ہے کہ لڑنے والا آدمی ایک دشمن سے لڑتا ہے, لیکن ہٹلر جو پہلے سے اس کا سر پھرا ہوا تھا, لیکن اس نے 1942 کے اندر اچانک ایک ایسا آپریشن شروع کیا جس میں وہ انگلینڈ اور اس طرف رشیا اور اس طرف جتنے بھی کنٹریز ہیں سب کے ساتھ ایک ہی وقت میں لڑنا اس نے شروع کر دیا.
इस ऑपरेशन का नाम उसने रखा ऑपरेशन बर्बरोसा। 1942 के अंदर यह ऑपरेशन पेश आया अजीज साथियों। अब सवाल यह पैदा होता है कि हिटलर ने आखिर ऑपरेशन बर्बरोसा क्यों रखा, ये बर्बरोसा का नाम का इंतखाब उसने क्यों किया। जब उसे पूछा गया तो उसने बताया कि यूरोप के अंदर बर्बरोसा का नाम बहुत मशहूर है और यूरोप वाले बर्बरोसा को लेकर काफी डरे हुए थे और जहां कहीं भी बर्बरोसा का नाम आता तो उनके पित्ते पानी हो जाते। आखिर ये बर्बरोसा कौन है, ये दो भाई कौन है, ये तफसील इंशाल्लाह आज मैं आपके सामने रखने वाला हूं। तो ये दो भाई, जैसा कि मैंने आपको बताया, उस्मानी दौर में उस्मानियों ने समंदरी बेड़ों में समंदर में लड़ने के सिलसिले को शुरू किया। और मैंने कल की मजलिस में आपको ये भी बताया कि उस्मानी सल्तनत की ताकत इंकिशारिया नामी ये ग्रुप पर मुनहसिर थी। एक इंकिशारिया नामी ये ग्रुप उस्मानियों ने शुरू किया। ये असल में वो बच्चे थे जो ईसाई थे, जो मुसलमानों के हाथ आ जाया करते थे। लड़ाई के दौरान अगर किसी इलाके में मुसलमान हमला करते हैं तो मुसलमानों को मालूम है कि किसे मारना है और किसे नहीं मारना है, और इस्लामी कानून मुसलमानों को इजाज़त नहीं देती कि वो औरतों पर तलवार उठाएं, वो बच्चों को मारें, बल्कि सिर्फ उन्हें मारें जो इन्हें मारना चाहता है। ये इस्लामी कानून है। तो इस्लामी कानून जिहाद के लिए, लड़ाइयों के लिए ये है कि ना बच्चों को मारें, ना औरतों को मारें, ना घरों को ख़राब करें, ना मजहबी पेशवाओं को मारें, ना इबादत गाहों को ढाएं। लगभग अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने एक मुजाहिद को जब एक काम के लिए भेजा तो उन्होंने लगभग 10 चीज़ों का जिक्र किया कि ये काम हम मुसलमानों को करना नहीं चाहिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका है। तो जब उस्मानी किसी भी इलाके में दाखिल होते और वहाँ के ईसाइयों को मार भगाते तो उनके हाथ बच्चे लगते, तो इन बच्चों को लाते और इन्हें मुसलमान बनाते और इन्हें ख़ास ट्रेनिंग दी जाती और ये आर्मी के अंदर बहुत बड़े ओहदों तक पहुंच जाया करते थे। और इन लोगों के ज़रिए से उस्मानी सल्तनत कई साल तक पूरे ताकत से ज़मीन में काम करती रही। तो ये जो इंकिशारिया हैं ये बहुत दिनों तक रहे, और जब ये टूट गए, इनके दरमियान इख्तलाफ आया और ये झगड़े और इनके अंदर जो जुड़ाव था वो बिखेर गया, तो उस्मानिया सल्तनत गिर गई है साथियों। तो इस हद तक गोया कि उस्मानिया सल्तनत की ये लोग बैकबोन थे, और जो भी खलीफा आता इन लोगों पर खर्च करता, और इन्हें कैसे ट्रेनिंग दी जाए, इनकी तरबियत कैसी होनी चाहिए, इस पर खुद खलीफा खास गौर व फिक्र करता था। तो इस हद तक इनकी अहमियत थी। तो मैं आज जिन शख्सियतों के ताल्लुक से बयान करने वाला हूं उनका ताल्लुक इसी इंकिशारिया ग्रुप से था। एक साहब थे जिनका नाम था याकूब, वो इंकिशारिया के अंदर बड़े ओहदे में रहे और बहुत बड़े काम किए। बल्कि ये याकूब साहब जो थे ये मोहम्मद अल फातह के बहुत ही अहम आदमी थे। मोहम्मद अल फातह कौन है अजीज साथियों? मोहम्मद अल फातह ये उस्मानी खलीफा हैं जिन्होंने सबसे पहले कुस्तनतुनिया को फतह किया। कुस्तनतुनिया जो आज इस्तंबुल है, जिसे कॉन्स्टेंटिनोपल भी इंग्लिश में कहा जाता है, इसकी बशारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हदीसों में दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नेअमल अमीरु अमीरुहा व नेअमल जैशु ज़ालिकल जैश। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस कुस्तनतुनिया को मेरे आने वाले, मेरी इत्तबा करने वाले मुसलमानों के बाद जिम्मेदार फतह करेंगे और उनका नाम मेरे नाम पर होगा, उनका नाम मेरे नाम पर होगा, और उनकी लश्कर सबसे बेहतर लश्कर होगी और ये सबसे बेहतर अमीर होंगे। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उनका नाम किसी नबी के नाम पर होगा तो बहुत सारे जिनके नाम अंबिया के थे सबों ने कोशिश की। सबसे पहले कोशिश की हारून रशीद ने, चूंकि उनका नाम नबी पर था, और उससे पहले मूसा नामी खलीफा थे, उन्होंने कोशिश की, सबों ने कोशिश की। लेकिन जैसे ही सल्तनत और खिलाफत उस्मानियों के हाथ में आई तो एक ऐसा फर्द निकल आया जिनका नाम था मोहम्मद, जिनका नाम था मोहम्मद। ये उस्मानी खलीफों में इनका लगभग नंबर 5 से 6 आता है। ये साहब इस लड़ाई के लिए 25 साल की मेहनत करते हैं और बिल्कुल खुफिया तरीके से, किसी को पता ही नहीं चलता कि ये तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि कुस्तनतुनिया को फतह करना आसान नहीं था। चूंकि चारों तरफ समंदर हैं
और छोटे छोटे जजीरे हैं, इन्हें इन चीजों को बंद करके इन इलाकों को कब्जे में लाना बहुत ही मुश्किल था। जितने लोगों ने भी कोशिश की किसी को चीज बननी पड़े। हारून रशीद हालांकि बहुत बड़ा खलीफा था लेकिन वो भी इस काम को कर नहीं सका। तो मोहम्मद फातेह ने इस ताल्लुक से एक बहुत बड़ी रिसर्च कमेटी बनाई और दुनिया के उमदा स्कॉलर्स को लाया और सबों को कहा कि इस ताल्लुक से गौर व फिक्र करो, जितना वक्त लेना चाहते हैं ले लो। तो सबों ने मिलकर लगभग 25 साल का प्रोग्राम बनाया और इस पर पूरी खिलाफत ने खूब पैसे खर्च किए और उसके बाद वक्त मुकर्रर पर अल्लाह सुबहाना हो ताला ने कुस्तुनतुनिया को फतह किया। ये अजीब इत्तेफाक है, जब कुस्तुनतुनिया फतह हो रहा था उस वक्त उस तरफ अंदलुस गिर रहा था, अल्लाह ने अंदलुस की नेमत छीनी तो इस तरफ मुसलमानों को कुस्तुनतुनिया की शक्ल में एक बहुत बड़ी नेमत दे दी। और कुस्तुनतुनिया अजीज साथियों, जिसे आज इस्तंबुल कहते हैं, ये रोमानियन एम्पायर का बहुत बड़ा बेस था और जब मुसलमानों ने इसे फतह कर लिया तो रोमन सल्तनत टूट गई। अब वो ताकत, वो गुरूर, वो तकबरी जो रोमन्स के अंदर थी वो बिल्कुल खत्म हो गई। उसके बाद तो वो खत्म ही हो गए, नजर ही नहीं आए। तो ये बहुत बड़ा किला था और बहुत बड़ा इलाका था और अहादीस से साबित है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि क़यामत के करीब मुसलमान दोबारा इस कुस्तुनतुनिया को फतह करेंगे और मुसलमान यहां लगभग 5 दिन की लड़ाई लड़ेंगे और सिर्फ अल्लाहु अकबर कहेंगे तो कुस्तुनतुनिया की दीवारें गिरेंगी, किले गिरेंगे और मुसलमान बड़ी आसानी से इसमें दाखिल हो जाएंगे। तो क़यामत की निशानियों में से कुस्तुनतुनिया का दोबारा फतह होना दाखिल है और कुस्तुनतुनिया जिसे आज इस्तंबुल कहते हैं। तो मोहम्मद अल फातेह ने 25 साल के प्रोग्राम के बाद इस इलाके को फतह किया। उन्होंने ऐसे ऐसे टैक्टिक्स इस्तेमाल किए, यानी बास टैक्टिक्स इनके थे कि कश्तियों को, कश्ती हम जानते हैं समंदर में चलती हैं, इन्होंने कश्तियों को सहारा में चलाया, कश्तियों को जमीन में चलाया। बहुत ही अजीब व गरीब इत्तफाक था। जहां ये कुस्तुनतुनिया है उसके सामने बहुत बड़ा समंदर है और उसके बाद जमीन है और फिर समंदर है। यही दिक्कत थी कि जो भी इस पर हमला करने आते कश्तियों को लेकर पहुंचते लेकिन सामने एक बहुत बड़ी जमीन थी जहां पर कश्ती नहीं चल सकती और उसके बाद फिर समंदर है। कश्तियों की जरूरत है लेकिन बीच में एक खुश्की और बीच में ये जो बर्री रास्ता है, जमीन का रास्ता, यहां पर कैसे लाएं कई लोगों को समझ में नहीं आया, इसीलिए फतह कर नहीं पाए। तो मोहम्मद अल फातेह के स्ट्रैटर्जी बनाने वालों ने ऐसी स्ट्रैटर्जी दी कि इस इलाके में एक रात में लगभग 150 सी बड़ी बड़ी कश्तियों को इस जमीन में पार करते हैं। उसके बाद अल्लाह ने जीत दे दी। वो करते ये हैं कि कश्तियों को लाके खड़ा करते हैं और ईसाई ने देखा, कहा कि तुम तो हमेशा लाते हो कश्तियां, तुम तो लाते हो लाकर चले जाओगे, इतना जोम था उन्हें। तो उन्होंने देखा कश्तियां खड़ी है तो खड़ने दो। लेकिन सुबह होते होते उन्होंने कश्तियों को उनके किलों के सामने देखा, उनके अवसान खता हो गए, ये कैसे कर पाए। तो वहां पर हुआ ये कि कश्तियों में मोहम्मद अल फातेह के मुजाहिदीन ने बड़ी बड़ी लकड़ियों की टुकड़ियों को लाया, बड़े बड़े लकड़ों को लाया और इसे खूब तेल पिलाया हुआ था, खूब तेल पिला के इन बड़े बड़े लकड़ों को कश्तियों में रखकर लाए और जैसे ही कश्तियां पानी में रुकी हुक्म हुआ कि इन लकड़ों को लेकर जाते और जमीन भिजा देते और कश्तियों को ढकलते और लकड़ों में कश्तियां चलती और तेल के वजह से पिसलती हुई बड़ी दूर तक पहुंच जाती, फिर लकड़ों को डालते, फिर कश्तियों को ढकलते। ऐसे करते करते एक रात में पूरे कश्तियों को उस तरफ उतार दिया और जब सुबह हुई तो ईसाइयों के अवसान खता हो गई कि भाई ये कश्तियां उड़कर तो नहीं आ गई, उन्हें मालूम नहीं हुआ कि इसके पीछे हुआ क्या। और जब कश्तियां लाए, सात बड़े बड़े मिंजनीक ले आए, मिंजनीक कहते हैं अजीज साथियों जिसमें बारूद की हांडियां होती और इसे खींच कर फेंका जाता, जब ये किले के दीवार में पड़ता तो दीवार टूट जाता। तो कई केजीज के बारूद के हांडियां होती, इसे फेंकने के लिए मिंजनीक का इस्तेमाल होता और कभी कभार जोश इतना हो जाता कि बारूद के बजाय लोगों को रखे फेंक देते थे और लोग उड़कर किले के उस पार उतर जाते थे और अंदर से किले के दरवाजे खोल देते थे और जब फेंकते, इस सिलसिले में कई लोग शहीद भी हो जाते थे, 10 को फेंका तो 2 उतर जाते, 8 शहीद हो गए, ऐसा जज्बा था। और इस तरीके से इन किलों को फतह किया। तो मिंजनीक, बड़े बड़े मिंजनीक लेकर आए और उसके बाद पै दर पे हमला किया। तो ये जो मजबूत किला इस्तंबुल का था, कई दिनों की मेहनत के बाद अल्लाह ने उसे फतह दे दिया। तो इस लड़ाई में इस इनकिशारिया के जो ग्रुप थी उसने बहुत बड़ा काम किया
और इस ग्रुप में थे एक साहब जिनका नाम याकूब। बहुत सारे कारनामे देने के बाद मोहम्मद अल फातह इनसे बहुत खुश हुए। उन्हें एक दूर एक जजीरे में जिसे मीडली कहते हैं, उस जजीरे में एक बहुत बड़ी जागीर दी मोहम्मद अल फातह ने याकूब को और कहा कि अब जाएं, अब आप रिटायर हो गए, अब जाएं जाकर रेस्ट लें। और उसके बाद खलीफा भी वफात पा जाते हैं। तो याकूब इस जजीरे में आते हैं। इस जजीरे में आने के बाद ये चूंकि इनकशारिया से इनका ताल्लुक था, इनका खून बहुत गर्म था और जहां कहीं भी जाते कुछ ना कुछ इनकलाबी काम करते, तो इस जजीरे में ज्यादा ईसाई थे और ईसाइयों के दरमियान इन्होंने दावत का काम किया। कई ईसाइयों को इन्होंने मुसलमान बनाया और जब इसमें से बाज ईसाई मुसलमान हो गए तो उनके घरों से उन्हें निकाल दिया गया। तो उसी सिलसिले में एक लड़की जिसका नाम कैथरीन था, वो जब मुसलमान होती है उसे निकाल दिया जाता है, उससे ये शादी करते हैं और इस लड़की के बदन से याकूब के यहां चार बच्चे पैदा होते हैं, चारों के चार, अल्लाह अकबर। सबसे पहला लड़का जिसका नाम इसहाक था, नंबर दो दूसरा लड़का जिसका नाम अर्रूज था, तीसरा लड़का जिसका नाम खिजर था और चौथा लड़का जिसका नाम इलियास था। ये चार लड़के इनके यहां पैदा होते हैं और चूंकि ये रिटायरमेंट लाइफ जी रहे थे, इन्होंने लड़कों की अच्छी खासी तरबियत की, वो ईमानी रूह अंदर फूंकी और इस्लाम के लिए सब कुछ कुर्बानी देने का जज्बा इनके अंदर डाला और जबरदस्त इनकी तैयारी की। चूंकि रिटायरमेंट लाइफ जी रहे थे तो वो तिजारत में अपना वक्त लगाए हुए थे, खास तौर पर क्रॉकरी ये वो प्रोड्यूस करते थे, इसके मैन्युफैक्चर यूनिट्स रखे हुए थे। तो इसमें इनके लड़कों को लगाया, पूरे लड़के इसमें काम कर रहे थे। हुआ ये कि 1400 ईस्वी के आखिर में एक मर्तबा इनके लड़के जो इस क्रॉकरी की तिजारत में थे, उनमें से खास तौर पर एक साहब जिनका नाम अर्रूज, जो दूसरे लड़के थे, ये साहब अपनी तिजारत बड़ा करने के लिए सबसे पहली मर्तबा कश्ती में इनके प्रोडक्ट्स भरते हैं और इन्हें लेकर जाते हैं दूर दराज इलाके में जहां पर इसकी जरूरत थी। ये हैं इस्तांबुल में और जानते हैं इस्तांबुल पूरा साहिल है, इस्तांबुल से निकलकर इन्हें आना था लुबनान जहां पर ये तिजारत करते थे, पूरा समंदरी रास्ता था। ये जो साहब अर्रूज थे यही आगे चल के बाबा अर्रूज बने और इनके तीसरे भाई जिनका नाम खदर बिन याकूब था, ये आगे चल के बरबरोसा बने। ये अर्रूज और खदर इन दोनों ने मिलके जो तारीख रची, इसकी तफसील मैं आपके सामने थोड़ी बहुत लाने की कोशिश करूंगा। इन दोनों ने जो काम किया तारीख उसे भुला नहीं सकती। अफसोस कि हम इनके नाम नहीं जानते, अफसोस कि हम इनकी तफसील नहीं जानते, इसलिए मैंने कोशिश की कि इन दोनों के ताल्लुक से आपके सामने ढेर सारी मालूमात आ जाए। कोशिश करूंगा कि आज की मजलिस में पूरी बातें आ जाए, अगर वक्त साथ ना दे तो मैं इस सिलसिले को कल की मजलिस तक ले जाऊंगा और कल की मजलिस में इसे खत्म करने की कोशिश करूंगा। तो जी साथियों, इन दो भाइयों ने जो काम किया, मैंने आपको कल की मजलिस में बताया था, ये जो पूरा मेडिटेरियन सी है जहां ऊपर के हिस्से में पूरा यूरोप है और नीचे के हिस्से में पूरा नॉर्थ अफ्रीका है, नॉर्थ अफ्रीका ये पूरा मुसलमान इलाका है, उसमें आपका मिस्र है, उसमें टूनिस है, उसमें अलजजायर है और उसमें अलमगरिब है और उस तरफ मोरिटानिया है। ये पांच बड़े बड़े कंट्रीज हैं जिन्हें मुसलमानों ने पहले फतह कर लिया, उकबा बिन नाफे के ज़माने में, मूसा बिन नसीर के ज़माने में, तारिक बिन ज़ियाद के ज़माने में, पूरे इलाके मुसलमान हो गए। लेकिन इनके नॉर्थ में जो समंदर है उसके ऊपर पूरा यूरोप पड़ता है और यूरोपियंस ने हमेशा इन इलाकों को अपने कब्जे में लेने की हमेशा से कोशिश की और ये बाद में इन्हें कामयाबी मिली, लेकिन जब तक मुसलमानों की ताकत थी उन्हें ये कामयाबी नसीब हो नहीं सकी। तो ये जो मेडिटेरियन सी है जी साथियों, ये कई सालों से पूरे का पूरा यहां यूरोपियन डोमिनेशन था और जब उस्मानी सल्तनत का जमाना आया उस वक्त भी यहां पर पूरे का पूरा यूरोपियन डोमिनेशन था। रोमानी सल्तनत और हस्पानी सल्तनत, हॉलैंडियन सल्तनत, इन लोगों ने पायरेट्स बनाए रखे थे और वो इस समंदर में घूमते रहते थे, जो कोई भी नजर आ जाए उसे पूरा लूट लेते थे, खास तौर पर मुसलमानों को टारगेट करते। इनकी वजह से बहुत सारे ऐसे बंदरगाहें थी, बहुत सारे ऐसे हार्बर्स थे जो पूरे का पूरा इन्होंने कब्जा किया हुआ था। मिसाल के तौर पर अलजजायर, जिसे अल्जीरिया कहते हैं अंग्रेज इंग्लिश में, वहां के बहुत अहम अहम बंदरगाहें, पूरी कंट्री मुसलमानों के हाथ में लेकिन बंदरगाहों ने इन पकड़ रखा है। टूनिशिया के अंदर
और अलजजायर के अंदर अलबिजाया नाम एक मशहूर बंदरगाह जो उनके हाथ में थी, और उसके बाद तिलमिसान नाम एक मशहूर सिटी जो पूरी की पूरी समंदर में है, ये पूरे उनके हाथ में थी। ऐसे अहम इलाकों के पकड़े हुए थे जिसके जरिए से मुसलमानों को बहुत नुकसान हो रहा था। और उस्मानी सल्तनत जब ताकत में आई, उनकी कोशिश ये थी कि यहां से इन्हें मार भगाना है, यहां से इन्हें मार भगाना है। और मैंने आपको कल की मजलिस में बताया था, चूंकि पूरा समंदर इनके कब्जे में होने की वजह से अंदलुस जब गिर रहा था, वहां के मुसलमानों को मारा जा रहा था, तो यहां पर उस्मानी सल्तनत कुछ कर नहीं पाए क्योंकि पूरा समंदर उनके हाथ में है। तो बाकायदा उस्मानी खुलफा ने इस पर जोर दी, और जो कोई भी समंदरी बेड़े चलाने वाला, समंदरी चीजों का इल्म रखने वाला, कश्ती चलाने वाला ना खुदा इन्हें मिलता तो फौरन उस पर इन्वेस्टमेंट करते और उसे कहते कि इन चीजों को लेकर आगे बढ़े। अब चलिए हम याकूब के लड़कों के ताल्लुक से सुनते हैं। तो ये जो बरबरोसा थे और उसके बाद अरूज थे, इन दोनों ने ये काम कर दिखाया कि यहां पर यूरोपियन जो डोमिनेशन था, ईसाइयों का जो डोमिनेशन था, उसे भरपूर खत्म कर दिया। इनके बाद लगभग 400 साल तक इन समंदरों में सिर्फ मुसलमानों की चलती थी। तो 400 साल तक जिस जो तब्दीली लाए इन दोनों भाइयों ने किया, एक बाबा अरूज और दूसरा जिनका नाम खैरुद्दीन बरबरोसा था, इन दोनों ने एक काम कर दिखाया। अभी आपके सामने तफसील आएगी कि कैसे ये दो भाई इस बड़े मर्तबे को पहुंचते हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि इसहाक और अरूज ये दो मिलकर इनके वालिद के प्रोडक्ट्स को लेकर लुबनान के इलाके जा रहे थे समंदर के रास्ते। और इस्तांबुल जो आज देखेंगे, इसमें पूरे की पूरी तिजारत समंदरी तिजारत है, इसमें हर जगह कश्तियां जजीरे हैं और बगैर कश्तियों के काम नहीं चलेगा, यहां के ताजिर पूरे इसी में इन्वेस्ट करते हैं। तो याकूब के लड़के ये दो अपना प्रोडक्ट लेकर जा रहे थे लुबनान की तरफ। यहां से जो आज का इस्तांबुल है, वहां से लगभग एक 200-300 किलोमीटर के समंदर के अंदर एक जजीरा है जिसे कहते हैं रोडिस। ये बहुत ही अहम जजीरा है ईसाइयों के लिए। ये जितना भी ये समंदरी कंट्रोल किए हुए थे उनमें एक बास जजीरे हैं जहां पर ये हमेशा अपनी आर्मी रखते हैं, उनमें से एक जजीरा है रोडिस के नाम। यहां पर एक मशहूर पास्टर था जिसने ईसाइयों को लश्करी सपोर्ट दी, लश्कर तैयार करने में, आर्मी तैयार करने में ये पास्टर बहुत काम करता था, जिसका नाम था यूहन्ना। और इसके जो आर्मी के लोग थे इन्हें कहा जाता है करासिना किद्दीस यूहन्ना। तो ये पूरा रोडिस आइलैंड इनके हाथ में था। जब इसहाक और अरूज अपनी कश्ती लेकर जा रहे थे तिजारत के लिए, तो ये जो डाकू थे, पायरेट्स थे, ये उधर जाते हैं और उनकी कश्ती को पकड़ते हैं और उनकी कश्ती को तोड़ते हैं, उनके सामान को तोड़ते हैं, और उनके साथ जो छोटा भाई जो इलियास था, जो बिल्कुल छोटा सा उसकी उम्र थी, उसे इनके आंखों के सामने कत्ल करते हैं और समंदर में उठाकर फेंक देते हैं। और इनके बड़े भाई जिनका नाम इसहाक था, वो समंदर में छलान लगा के किसी ना किसी तरह से अपने आप को बचा लेते हैं। लेकिन ये जो अरूज थे, इन्हें ये गुलाम बनाकर इस जजीरे रोडिस में लेके चले जाते हैं। और जजीरे रोडिस में अरूज ये कौन है, ये किन के लड़के हैं, अरूज ने कुछ नहीं बताया। अरूज ने सिर्फ ऐसे बताया कि मैं ताजिर किस्म का आदमी हूं, तिजारती सामान लेकर जा रहा था, मुझे और कुछ पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन उसके बावजूद उन लोगों ने छोड़ा नहीं, अरूज उनके यहां 3 साल तक असीरी करते रहे, गुलामी जिंदगी गुजारते रहे, और जिससे बहुत सारी चीजें उन्हें जानने को मिली कि ये कैसे ये पास्टर्स काम करते हैं, ये ईसाइयों का जहन कैसा है, ये समंदर को कैसे कंट्रोल करते हैं, कश्तियां ये कैसे तैयार करते हैं। चूंकि ये ताजिर किस्म के थे और इन्हें थोड़ा बहुत बैकग्राउंड था, इनके वालिद जो इनके शारिया के थे, इसलिए जब इन्होंने इनके यहां गुलामी के 3 साल गुजारे तो इन्हें मालूम हुआ कि कैसे ये लोग अपना सिस्टम चलाते हैं जो आगे चल के इन्हें बहुत बड़ा फायदा होता है। तो 3 साल तक गुलाम रहे। इन्हें निकालने के लिए इनके भाई इसहाक और इनके छोटे भाई खदर जो आगे चल के खैरुद्दीन बने, इन दोनों ने बहुत कोशिश की, बहुत पैसे खर्च किए, लेकिन वहां से उन्हें निकाल नहीं पाए। एक मरतबा हुआ है कि अरूज के एक दोस्त जो काफिर थे, गैर मुसलमान थे, जिनका नाम था गरीगू, ये साहब के जरिए से लगभग 10,000 सोने के सिक्के देकर भेजते हैं कि जाएं जाके ये पैसा देकर अरूज को छुड़ा लाएं। तो ये जो काफिर साहब थे पैसे ले जाते हैं और जाकर वहां पर ये कहते हैं कि अरूज को हरगिज मत छोड़ो, ये याकूब का लड़का है, ये पूरे के पूरे इनकी शारिया है, ये सब
के सब उस्मानी सल्तनत के बैकबोन हैं, इन्हें हरगिज ना छोड़ना। तो ईसाइयों जो मालूम हुआ कि ये बहुत कारामद आदमी है, तो इन्हें लेकर और दूर जजीरों में लेकर चले गए, और जहां पर इन्हें कई सालों तक बहुत परेशान किया गया और बहुत तकालीफ झेलते रहे। एक मरतबा हुआ है, जब 3 साल गुजर गए, तो एक मरतबा तहज्जुद की नमाज में उठ के अल्लाह के यहाँ रो कर दुआ करते हैं कि अल्लाह मुझे यहाँ से निकाल दे, अल्लाह मुझे यहाँ से निकाल दे। तो इत्तफाक से होता है कि दूसरे दिन एक ईसाई आता है, आकर कहता है कि तू मेरे साथ चल, तो वो अरूज को लेकर एक दूसरे जजीरे में लेकर जाता है जहां पर उसे एक कारीगर की जरूरत थी। तो अरूज उनके साथ चले जाते हैं और उस जजीरे में एक मुद्दत तक रहते हैं। और अरूज जब इस 3 साल के असीरे से बाहर निकलते हैं, इससे पहले इनका जहन एक नॉर्मल ताजिराना जहन था और नॉर्मल इनकी जिंदगी थी। जब ये 3 साल की कैद खाने में जिंदगी गुजारने के बाद जब बाहर निकलते हैं, तो ये ठान लेते हैं कि अब मैं पूरी जिंदगी ये जो पायरेटी काम जो कर रहे हैं ईसाई, इनके खिलाफ करने वाला हूं, और जितने भी इस्लामी ममालिक इलाके इनके हाथों में हैं, इन सब को रिहा करूंगा, और जब तक रिहा नहीं करता सांस नहीं लूंगा। ये चीज देखकर ये बहुत ही सीरियस और इन चीजों को ठान लेते हैं। होता यह है कि इसे जो साहब लेकर गए थे वहां से ये बच जाते हैं, रात के अंधेरियों में अचानक समंदर में आंख बंद करके छलांग लगा देते हैं, और दूर तक तीरते हुए एक ऐसे जजीरे में पहुंचते हैं जहां इन्हें कुछ पता ही नहीं चलता। जब वो जजीरे में पहुंचे तो इनके पीछे फिर ईसाई पड़ जाते हैं, वो उन्हें देख लेते हैं कि ये कहां जा रहे थे, तो इनके पीछे ताकुब करते हुए आते हैं और ये करिए के दूर दौड़ कर जाते हैं, और जहां कहीं भी जाते हैं छोड़ते नहीं। लेकिन इत्तफाक से होता ये कि दौड़ते हुए ये घर के दरवाजे को मारते हैं, घर के दरवाजे को एक बुढ़िया खोलती है और बुढ़िया खोलने के साथ कहती है कि अंदर आ जाओ। ये अरूज पता ही नहीं चला कि बुढ़ी जानती भी नहीं कि कौन है, लेकिन उसने कहा कि अंदर आ जाओ, तो अंदर चले आते हैं और दरवाजा बंद कर देती है और पूछती है कि तुम कौन हो। तो अरूज जो कि तुर्की जबान बोल सकते थे, तुर्की जबान में ये 2-3 जबानें बोल सकते थे, एक तुर्की जबान और दूसरी रोमन्स की जबान, क्योंकि इनकी वालिदा कैथरीन थी जो रोमन थी, तो उनसे इन्होंने रोमानी जबान सीखी और इनके वालिद से ये तुर्की जबान सीखी, जिसकी वजह से आगे चल के इन्हें बहुत फायदा हुआ। तो उस बुढ़िया ने उन्हें पनाह दी और वहां पर वो चंद दिन रहते हैं, और बुढ़िया बेहतरीन अंदाज से उनका ख्याल करती है। और एक हफ्ते वहां रहने के बाद जब वो बाहर निकलते हैं, तो मालूम होता है कि छोटा सा करिया है और यहां पर ईसाइयों का डोमिनेशन नहीं है। अब चंद दिनों के बाद वहां से बगल में एक बहुत बड़ी सिटी है जिसे अंटालिया कहा जाता है, वहां पर पहुंच जाते हैं। वहां पर पहुंचकर अपने भाइयों को खबर देते हैं कि मैं बच गया हूं, तो इनके भाई आते हैं और इन्हें ले जाते हैं। और जब वापस ये अपने आबाई वतन मीदिलिया में पहुंचते हैं, तो भाइयों को बिठाकर ये पूरी तफसील सुनाते हैं कि ईसाई कैसे काम करते हैं, इन्होंने जो देखा ये पूरी तफसील सुनाते हैं, और भाइयों को उभारते हैं कि हमें बैठना नहीं, ये दुश्मनान इस्लाम ये सारे का सारा इस्लामी ममलकत को डुबाने का प्रोग्राम कर रहे हैं। इनकी हर मीटिंग इसी पर होती है, हर कोशिश इनकी ही होती है कि मुसलमानों को भरपूर खत्म किया जाए, जैसे अंदलुस से निकाल दिया गया, वैसे नॉर्थ अफ्रीका से निकाल दिया जाए, वैसे इन्हें कुस्तुनतुनिया से निकाला जाए। ये पूरे बाबावाद जितने भी पोप्स हैं ये सब मिलकर यही प्रोग्राम बना रहे हैं, तो इसलिए हमें उठ के खड़ा होना है। जब इन्होंने जोश की बातें की तो इनके भाई इनके साथ खड़े हो जाते हैं। ये जो तिजारती चीज थी वो छोड़ते हैं, और उसके बाद अब ये चूंकि समंदरी कश्तियों को चलाना जान चुके थे, तो इन्हें चाहिए था कि एक ऐसी कश्ती मिले जिससे ये लड़ाई की तैयारी करें। तो इत्तफाकन एक इनके दोस्त, वो भी रिटायर फौजी थे नेवी, उन्होंने एक कश्ती दिया इन्हें, और उस कश्ती में बाकायदा ये अपने भाइयों को लेकर कई दिनों तक प्रैक्टिस करते रहते, कैसे कश्ती चलाएं और कश्ती जो कैसे लड़ाई के मैदान में इस्तेमाल होती, इस तरीके से बहुत सारा इन्होंने प्रैक्टिस किया। उसके बाद अल्लाह का करना यह हुआ कि इनके ताल्लुकात मिस्र के एक बहुत ही अहम आर्मी जनरल से हो जाती है। वो आर्मी जनरल इन्हें मिस्र के बादशाह तक पहुंचा देता है, और मिस्र का बादशाह जब अरूज और उनके भाइयों को देखता है, तो वो इनके लिए कश्ती खरीदने के लिए पैसे इन्वेस्ट करता है। लगभग तो 2-3 बड़ी कश्तियां खरीदते हैं, और उसके बाद वो जहां कहीं भी उस्मानी साहिल थी, जो भी ममलकत जो उस्मानी सल्तनत के मातहत थी, उनके साहिलों में घूमते और वहां के बाज लुटेरों को मार भगाते। तो जब इनके पास 2 कश्तियां हो गई, एक जबरदस्त लड़ाई होती है जिसमें इनकी दोनों कश्तियां जल जाती हैं और इनके ढेर सारे लोग मारे जाते हैं। ये आखिरकार अकेले साहिल में उतर के खड़े हो जाते हैं,
सब कुछ चला जाता है। और ये दो कश्तियों पर इन्वेस्टमेंट करने वाला वो मिस्र का बादशाह था, इन्हें बड़ा ये बड़े शर्मिंदा होते हैं कि सब कुछ चला गया, लेकिन बादशाह वहां से इन्हें बुलाता है, बुलाकर कहता है कि मुझे मालूम हुआ दौरान लड़ाई तुमने जो दाद शुजात दी, तुमने जिस अंदाज से लड़ाई लड़ी हम उस लड़ाई से बहुत खुश हैं। तो फिर पैसे लगाता है, इस बार 16 कश्तियां खरीदते हैं, और 16 कश्तियां खरीद कर फिर यही काम था कि यही जो लुटेरे हैं इन्हें दबोचा जाए। तो फिर घुमसान की लड़ाई होती है जिसमें इनके 16 कश्ती भी चले जाते हैं और इनके लगभग 100 आदमी मारे जाते हैं। इस हद तक वो पावरफुल थे, इनकी हर कोशिश नाकाम हो रही थी क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल थे। तो जब इनकी 16 कश्तियां चली गई और कई लोग मर गए, तो अब फिर इन्हें दोबारा बैठ के सोचने का मौका मिला कि मुझे मेरे स्ट्रैटेजीज बदलना है। देखिए अजीज साथियों, मामूली घराने में पैदा होते हैं, एक मामूली तिजारती सोच है, लेकिन अल्लाह ने चाहा कि इनसे काम ले तो ऐसा बड़ा काम अल्लाह इनसे लिया जिसके जरिए से मुसलमानों को 400 साल तक परेशानियों से राहत मिली। 400 साल तक मुसलमानों ने इन इलाकों में डोमिनेट किया, और सब कुछ किसकी वजह से, यही अर्रूज और इनके भाई खैरुद्दीन की वजह से। तो आगे चलिए, आगे बात बढ़ाते हैं। अब जब इनके यहां ये काफी मशहूर हो गए थे, जब ये इन्होंने फाइट बैक किया, इससे पहले फाइट बैक नहीं होता था, ये लौट कर चले जाते थे और छोटी मोटी झड़पें होती, कोई इनका मुकाबला नहीं करता, लेकिन ये पहले आदमी थे, इनकी जो छोटी सी ताकत थी उसे लेकर फाइट बैक किया और उन्हें कुछ नुकसान पहुंचाया। और ये चीजें देखकर जो उस्मानी सल्तनत के जो बाज जनरल्स थे और बाज मिनिस्टर्स थे उन्हें बहुत पसंद आया। खास तौर पर एक साहब थे जिनका नाम करकूत बिन बायजीद, ये बायजीद खलीफा के लड़के थे, वो इस इलाके के गवर्नर थे। उन्होंने जब अर्रूज और उनके भाइयों की मेहनत को देखा तो उन्हें काफी पसंद आया और उन्होंने उन्हें खरीद कर लिया, और उसके बाद इनके साथ मिलकर बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाए गए। लेकिन हुआ है कि जब ये अपने रास्ते में आगे बढ़ रहे थे, इन्होंने कश्तियां बनाई और तरक्की की, लोगों को जमाया और लगभग 1000 से ज्यादा लोग इनके जमा हो गए। इत्तफाक से उस वक्त के खलीफा वफात पा जाते हैं। अब जब खलीफा वफात पाए तो खलीफा के तीन लड़के थे, उनमें से करकूत बिन बायजीद जिनका जिक्र मैंने आपके सामने किया, और इनके और एक भाई जिनका नाम सलीम अल अव्वल था, उनके दरमियान इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं। उसके बाद सलीम अल अव्वल खलीफा बना दिए जाते हैं, और ये जो अर्रूज और खैरुद्दीन जो थे, इन्होंने चूंकि करकूत बिन बायजीद के साथ अपनी जो है वफादारी जताई थी, तो ये डर गए कि अब नया जो खलीफा आया इन्हें खत्म कर देगा। तो इस डर की वजह से ये बड़ी तेजी से टूनिस की तरफ चले जाते हैं और वहां पर जाके अपने कामों को आगे बढ़ाते हैं। तो इस ताल्लुक से बहुत ज्यादा तफसील है, मैंने आपके सामने छोटी तफसील इसलिए रखी ताकि आपको मालूम हो जाए कि अल्लाह सुबहाना व तआला अगर किसी को इज्जत देना चाहे, किसी को तरक्की देना चाहे, कहीं से भी निकाल सकता है, कहीं से भी निकाल सकता है और इन्हें कहीं तक भी पहुंचा दे सकता है। उसकी जिंदी मिसाल अर्रूज और उनके भाई खदर बिन याकूब, जो आगे चल के खैरुद्दीन बनते हैं। तो आगे बात बढ़िए अजीज साथियों, अब मैं आपको लेकर चलता हूं। जब ये तूनिस चले गए, वहां पर बाज इलाकों में इन्होंने अपना डोमिनेशन जमाया और इनके लोगों को जमा किया, और ये सारा वक्त इसी पर प्रोग्राम बनाते रहते कि कैसे इन इलाकों को इन ईसाइयों के हाथों से निकालें। तो इस ताल्लुक से बहुत सारे वाकयात हुए, बहुत लंबी, यहाँ ये जो खैरुद्दीन बरबरोसा हैं ये जब रिटायर हुए मारकत बजूरा के बाद, ये रिटायर हो जाते हैं, तो आखिरी ज़माने में इन्होंने मेमोरायस लिखा, उसमें इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपने भाइयों की पूरी ज़िंदगी लिखी, जो कई वॉल्यूम्स में है। उनमें से मैं आपको सिर्फ चंद झलकियाँ दिखा रहा हूँ चूँकि पूरी तफसील लाने का मौका नहीं। तो जब ये टूनिस चले गए और इनके छोटे भाई जिनका नाम खदर बिन याकूब था, इन दोनों ने मिलके अब एक ऐसा प्रोग्राम बनाया। मालूम है कि अंदरूस के अंदर मुसलमानों पर हमला हो रहा है और इनका सपोर्ट करने के लिए खिलाफत उस्मानिया में बहुत सारे अच्छे लोग हैं जो इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। वहां से इन्हें हुक्म होता है कि अंदलुस के अंदर जो मुसलमान हैं उन्हें बचाने के लिए कुछ करें। तो दोनों भाई और अपने साथियों को लेकर इस ताल्लुक से गौर व खौज करते हैं कि कैसे इन मुसलमानों को बचाया जाए। तो इस ताल्लुक से अजीज साथियों 7 मरतबा ये अंदलुस जाते हैं, 7 मरतबा अंदलुस जाते हैं, अपने साथ कभी 70 कश्तियां, कभी 50 कश्तियां, कभी 100 कश्तियां लेकर गए और वहां के मुसलमानों को भर भर कर लाए, लाकर नॉर्थ अफ्रीका में उतारा। बहुत बड़ी तादाद, कहा जाता है लगभग 70,000 मुसलमानों को इन्होंने बचाया। बहुत बड़ा काम है, और सिर्फ 2 भाई
और ये जाती मेहनत है, गवर्नमेंट की मदद है, लेकिन डायरेक्ट गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं है। और ये कौन है? ये कोई वेल ट्रेंड लोग नहीं, लेकिन अल्लाह ने जब इनसे खिदमत लेना चाहिए, इतनी बड़ी खिदमत अल्लाह ने ली, 70,000 मुसलमानों को बचाते हैं। और बाज वक्त ये जब अंदलुस को विजिट करते हैं, इन्हें सिर्फ 4 घंटे का टाइम दिया जाता और इन्हें मिशन सुनाया जाता कि फलां जगह पर, वहां पर मुसलमानों को बंद किया गया है, वहां पर आपको इस वक्त पहुंचना है और इस वक्त से पहले वहां से निकल जाना है, क्योंकि उसके बाद यही एक मौका है, इसके बाद फिर वहां की आर्मी आ जाएगी, वहां की पुलिस आ जाएगी, वहां के लोग आ जाएंगे, आपको सिर्फ ए वक्फा मिलने वाला है, इस वक्फे को यूटिलाइज करना है। तो कभी कभार होता यह कि 5 घंटे में ये अपने कश्तियों को लेकर जाते, जिनकी तादाद 50-60 की होती, और बड़ी तेजी से वहां के साहिल में पहुंचते, जो कोई खास बंदरगाह नहीं होती, नॉर्मल साहिल होती, वहां पर उतरते और दौड़ते हुए जाते और उन गोदामों में जाते जिनका मैंने आपको जिक्र किया। जब अंदलुस के मुसलमानों को खत्म किया जा रहा था तो उनके खिलाफ ढेर सारे केसेस डाले जाते, नॉर्मल मुसलमानों को पकड़ा जाता, उन पर केस डाला जाता, उन पर तोहमत लगाई जाती और उन्हें कोर्ट पहुंचा दिया जाता, और कोर्ट में इन्हें सीधे सीधे मौत का फैसला सुनाया जाता। छोटी सी भी गलती होती, कभी किसी ने अजान दे दी, कभी किसी ने अरबी में बोलचाल कर ली, तो उसे सजा यह है कि इसे मार दिया जाता। छोटी सी छोटी गलती पर भी मौत की सजाएं सुनाई जाती, और मौत बड़ी भयानक होती है जी साथियों। तो ये जालिम हुकूमत ने जमीन के नीचे बड़े बड़े गोदाम बनाए थे, वो जमीन के नीचे इसलिए बनाए कि जाहिरी तौर पर लोगों से कहे कि हम इस बस्ती में रिपब्लिक का सिस्टम को फॉलो करते हैं, डेमोक्रेटिक सिस्टम को फॉलो करते हैं, यहां पर जो मुसलमान है उन पर हम कोई जुल्म नहीं करते, और मुसलमानों से ढेर सारे वादे करते हैं, इतने वादे किए, किसी एक वादे को पूरा नहीं किया, और बड़े बड़े वादे होते। कहा जाता है कि हम आपकी मस्जिदों की हिफाजत करेंगे, आप घरों की हिफाजत करेंगे, आपके औरतों की हिफाजत करेंगे, आपको नमाज पढ़ने की खुली छूट मिलेगी, अजा आप दे सकते हैं, वादे ढेर सारे करते हैं, जाहरी वादे होते हैं, लेकिन कभी भी इस पर अमल नहीं हुआ। उल्टा अमल यह हुआ कि जमीन के नीचे बड़े बड़े गोदाम बनाए गए, जहां पर लोहे की कुर्सियां होती, जिसमें आदमी को बिठाकर ऊपर से गर्म गर्म पानी डाला जाता, जिसके जरिए से उसकी चमड़ी उधेड़ दी जाती और आदमी तड़प तड़प कर मरता। और अंदर गोदाम में ऐसे ऐसे संगलाख चीजें थी जिसमें आदमी को डालकर घुमाया जाता, जिसके जरिए से उसकी खोपड़ी टूट जाती थी। यानी अजीब गरीब अजियत बयान नहीं कर सकते। तो ये गोदाम नीचे बनाए हुए थे और मुसलमानों को इसकी खबर थी कि गोदाम में मुसलमानों को जुल्म करते हुए उन्हें खत्म किया जा रहा है। ना ये बच्चे देखते हैं, ना ये औरत देखते हैं, ना मर्द देखते हैं, सबके साथ एक ही सलूक होता है। तो कभी कभार रूज और उनके भाई खदर बिन याकूब खैरुद्दीन बरबलोसा, इन्हें छोटी सी मोहलत दी जाती, कहा जाता है कि तुम्हें फला वक्त पहुंचना है और इन लोगों को लेकर आना है। तो इस ऐसी तेजी से इस मिशन को, ये इम्पॉसिबल मिशन को पॉसिबल करते हैं, ये तारीख का बाब है। और जितने लोगों को होता समट कर ले आते, अचानक ही घुसते गोदाम के दरवाजों को तोड़ते और जो भी मुसलमान मिलते सबों के आंखों को बंद करते और उन पर कपड़ा डालते और इन्हें ले लेके सीधे कश्ती में भरते। आंखों में कपड़ा इसलिए डालते क्योंकि ये कई सालों से अंधेरी तारीकियों में थे, अचानक उजाले में जाएंगे तो इनकी आंखें खत्म हो जाएंगी, अचानक रोशनी देखेंगे तो आंखें खत्म हो जाएंगी। तो ऐसी हालत हुआ करती थी, अंदर से खून से लखपथ होते, उन्हें बाहर निकालते। और ऐसे लोग होते जो पगला गए, अजियत झेलते झेलते, अजाब झेलते झेलते पगला गए हैं, उन्हें बचा कर लाते। तो लगभग ये 7 मरतबा 1515 से लेकर 1520 ईस्वी तक 5 साल की इस मुद्दत में इन्होंने 7 मरतबा अंदलुस की कश्तियों को अंदलुस के साहिलों में उतरा और वहां के मुसलमानों को बचाया, जिनकी तादाद अजीज साथियों 1000-2000 नहीं, 70,000 की तादाद है जिन्हें इन लोगों ने बचाया, जो कि एक खुद बहुत बड़ा कारनामा है। और जब इन्होंने ऐसा काम किया तो अंदलुस के मुसलमानों ने इन्हें टाइटल दिया, यही लोग हैं जिन्होंने इन्हें कहा खैरुद्दीन, असल में उनका नाम खदर था, लोगों ने कहा खैरुद्दीन, ये खैर चाहने वाला है। इन दोनों भाइयों को बरबरोसा कहा गया क्योंकि इन लोगों की दाढ़ियां लाल होती हैं। बरबरोसा का मतलब वो आदमी जिसकी दाढ़ियां लाल हों, चूंकि ये दाढ़ियों में मेहंदी लगाते थे इसलिए इनकी दाढ़ियां लाल होती थी। और यूरोप के अंदर ये बरबरोसा का लफ्ज बहुत मशहूर हो गया, चूंकि बचाने आते थे तो यूरोप के लोग जब भी कोई बच्चे को कुछ कार्टून दिखाना चाहते, जैसे आपके यहां सुपरमैन हिटमैन दिखाए जाते हैं, वहां पर बरबरोसा को दिखाया जाता है और जिसकी लाल दाढ़ी होती, और बच्चों को बताया जाता है कि मुसीबत आए तो बरबरोसा बचाने आएगा, परेशानी में हो गए
तो आपके यहां सुपरमैन आता है, हिटमैन आता है, तो वहां उनके पास बर्बरोज आता था। इस तरीके से कार्टून आज भी बनाते हैं। एक कार्टून, मशहूर कार्टून है, जिसमें आप देखेंगे कि एक आदमी का हाथ नहीं है और हाथ के बजाय उधर एक लकड़ा लगा दिया गया है, और एक पैर नहीं है, पैर के बजाय एक लकड़ा लगा दिया गया है। एक हाथ लकड़े का, एक पैर लकड़े का, ये इसी हालत में रहता है। इसकी दाढ़ी जो है लाल होती है। एक मशहूर कैरेक्टर है, इसे ये बर्बरोसा कहते हैं। असल कैरेक्टर खैरुद्दीन का है जो वो इस्तेमाल करते हैं, आज भी उनके यहां मौजूद है। तो ये दो लोग इतने अच्छे काम किए कि यूरोप के मुसलमान और यूरोप की यहूदी, इन लोगों ने देखिए सुभान अल्लाह, ये 70,000 की तैदाद में पूरे मुसलमान नहीं थे, 70,000 की तैदाद में लगभग 5% यहूदियों की थी, क्योंकि वो जो ईसाई थे मुसलमान और यहूदी दोनों को मारते थे, मुसलमान और यहूदी दोनों के साथ बदसलूकी करते थे। तो ये जो थे इन दोनों को बचाया। तो ये यूरोप के अंदर इन्हें टाइटल दिया गया खैरुद्दीन, इन्हें टाइटल दिया गया बरपरोसा। और ये दो जो भाई थे काफी यूरोप के अंदर मशहूर हो गए, और समंदरी बेड़ों में चलाने में, कश्तियों को चलाने में इतनी महारत हो गई कि इन्हें देखकर ईसाई डरने लगे। एक वाकया मैं आपके सामने बतौर मिसाल पेश करता हूं। और इनका झंडा जो था ये गोल्डन येलो कलर का झंडा था, और ये झंडा दूर से भी नजर आ जाए तो ये जो पायरेट्स होते हैं, ये जो ईसाई जो लुटेरे होते हैं, इस झंडे को देखकर भागना शुरू कर देते हैं। इस हद तक ये अपना डोमिनेशन जमा चुके हैं। हालांकि दो भाई हैं और उनकी पर्सनल महन है, सुबहान अल्लाह। तो एक मरतबा अजीब गरीब वाक्य पेश आया कि बरबरोसा अपनी कश्ती में भाइयों, उनके भाई और उनके लोगों के साथ जा रहे हैं। दूर से देखा कि एक बहुत बड़ी कश्ती है, इतनी बड़ी कश्ती है कि कश्ती के कई फ्लोर्स हैं, और कश्ती के अंदर क्या है नजर नहीं आता, क्योंकि इनके पास जो बड़ी कश्ती है वो बिल्कुल छोटी कद की है। ये जो कश्ती है बहुत बड़ी है। और बरबरोसा खैरुद्दीन, उन्होंने इस कश्ती को देखा तो कहा कि ईसाइयों की कश्ती है, तो फौरन अलर्ट हो गए कि अब लड़ाई होने वाली है। लेकिन जब करीब जाते गए, करीब जाते गए, कोई अंदर लड़ने वाला नहीं है और इतनी बड़ी कश्ती है। और जैसे ही करीब गए तो उन्होंने छोटी छोटी कश्तियों को डाला और कहा कि जाओ अंदर देखो। तो इनके साथ जो लोग थे ये कश्तियों के चढ़ने में इतने माहिर थे कि पलक झपकते ही 100 लोग अंदर चले आते थे। इतनी तेजी से कश्तियों में चढ़ना इनके पास ट्रेनिंग थी। तो गए झजाड़त अंदर उतरे, अंदर उतर कर देखा कि पूरी कश्ती में कोई एक आदमी नहीं, एक चुड़ी का बच्चा नहीं है। हालांकि कश्ती में ढेर सारा शक्कर है, ढेर सारा खाने का सामान है और ढेर सारे कपड़े हैं। तो इन्हें समझ में नहीं आया कि हो क्या गया है। तो जब इन्होंने दूरबीन से देखा दूर, तो छोटी छोटी कश्तियों में, एक 20-25 कश्तियों में लोग बड़ी तेजी से साहिल की तरफ जा रहे हैं। तो अब ये इतने होशियार आदमी थे कि ये जहां कहीं भी अपनी कश्ती चलाते उससे पहले इनके जासूस को भेज देते थे, जो दूर तक चले जाते और वहां से इशारा करते तो ये अपनी कश्ती आगे बढ़ाते। तो इन्होंने अपने जासूसों से कॉन्टेक्ट किया, तो जासूसों ने बताया कि कुछ डरने की बात नहीं, आपके इस गोल्डन झंडे को देखे तो डर के भाग गए। वो असल में आ रहे थे अटैक करने के लिए, लेकिन आपका झंडा इन्होंने देखा तो पूरी कश्ती छोड़कर भाग गए। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला ने इन्हें कितनी शोहरत और कितनी ताकत और कितना डोमिनेशन दिया कि सिर्फ इनके झंडों को देखकर लोग भाग जाना शुरू करते हैं। और बहुत सारे वाकयात है साथियों, मैं वाकयात को जो अहम है जो आपके सामने रख रहा हूं। एक इलाका है अल्जीरिया के अंदर जिसे बिजाया कहा जाता है, बहुत ही आम बंदरगाह है। इस बंदरगाह में कई सालों से ईसाइयों ने अपना डोमिनेशन जमा रखा था, और खैरुद्दीन बरबरोसा और उनके भाई बाबा अर्रूज दोनों ने प्लान बनाया कि इस बंदरगाह को वापस लेंगे। और बंदरगाह के पास गए और यहां पर जबरदस्त लड़ाई हुई, लेकिन अल्लाह ने मुसलमानों को जीत दी। इस लड़ाई में बरबरोसा, ये जो अर्रूज थे, उनका हाथ कट जाता है, जहां पर वो आगे चल के एक लकड़ा नसब करके वो हाथ के तौर पर इस्तेमाल करते थे। इसी मशहूर लड़ाई में ये चीज वाकया पेश आया। ये 1520 के आसपास का वाकया है। उसी तरीके से और एक दिलचस्प वाकया सुन लीजिए। होता यह है कि अचानक एक लड़ाई छिड़ जाती है, और उस लड़ाई में ईसाई 10 बड़ी बड़ी कश्तियों में आए थे, और मुसलमानों के पास 2 से 3 कश्तियां थी, और मुसलमान बड़ी आसानी से जीत लेते हैं और 7 कश्तियों को बतौर माले गनीमत कैप्चर कर लेते हैं, और बकिया जो 3 कश्तियां थी ये लेकर ईसाई भाग जाते हैं। जब ये 7 कश्तियों को मुसलमान ले लेते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो आगे इन्हें एक जजीरा नजर आता है। राहत लेने के लिए ये जजीरे में उतरते हैं।
अब जब जजीरे में मुसलमान उतरे तो देखते हैं कि जजीरे में पूरे ईसाई पीठ फैला के सोए हुए हैं राहत से, बहुत बड़ी तादाद, लगभग 1000 की तादाद, बड़े आराम से सो रहे थे। तो मुसलमानों देखा तो इन्फॉर्मेशन मिल गया कि पूरे ईसाई हैं। तो मुसलमान अचानक इन लोगों पर टूट पड़ते हैं, बगैर किसी झड़प के सबों को पकड़ लिया जाता है, सबको अरेस्ट कर लिया जाता है। तो उसमें जो कायद था, जो स्पैनिश था, वो जो बड़ा था, उससे बाबा अर्रुज पूछते हैं कि तुम अकल नहीं है तुम्हें, ऐसे सो रहे हो पूरे इत्मीनान से, आपको नहीं मालूम कि हम इस इलाके में हैं। तो आदमी कहता है कि हमको मालूम है कि आप इस इलाके में हैं, लेकिन हम असल में जो 7 कश्तियां जो हमारी थी, जिसे आपने पकड़ लिया था, वो 7 कश्तियों में हमने कुछ रखा था जिसके जरिए से हमें मालूम हो जाएगा अगर आप करीब आए तो। कुछ हमने उसमें सेट किया था कि वो कश्तियां लेकर आप हमारे करीब आएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि आप करीब आ रहे हैं, तो हमने कुछ और ही प्रोग्राम बनाया था। लेकिन वो 7 कश्तियां हैं कहां? आपके पास अभी 3 ही हैं, जो 3 लेकर आए उसी कश्ती में, ये 7 कश्तियां जो आपने हमसे छीना था वो कहां गए? तो खैरुद्दीन बरबरोसा कहते हैं कि हमें मालूम था कि तुम लोगों ने उसे जानते बूझ से छोड़ा है, इसलिए हमने उसे वहीं डेमोलिश कर दिया, वहीं हमने उसे डिसमेंटल किया और उसकी जो फायदेमंद चीजें उठा ली और जो जाया होने वाली चीजें उसे फेंक दी। कहते हैं कि इसी वजह से हम इधर आराम से सोए हुए थे कि आप करीब आएंगे तो हमें अलर्ट मिल जाएगा और हम तैयार हो जाएंगे। कोई अलर्ट वलर्ट नहीं मिला तो हम सो रहे थे, अब सब हम फंस गए। तो अजीज साथियों, इस अंदाज से अल्लाह ने इनसे काम लिया, बड़े जबरदस्त मारके ये लड़ते गए। बहुत तफसील है, मैं इन चीजों को छोड़ता हूं और मैं आपको आखिरी एक भयानक लड़ाई की तरफ लेकर जाता हूं, जिसे मारकत तिलमिसान कहते हैं। इस पर इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि अपनी बात खत्म करूं। मारकत तिलमिसान अजीज साथियों, ये 1518 के आसपास ये लड़ाई पेश आती है। तिलमिसान एक जजायर अल्जीरिया के अंदर एक बहुत ही अहम इलाका है। इस इलाके में जब खैरुद्दीन बरबरोसा और उनके भाई बाबा अर्रुज ने यहां पर अपना डोमिनेशन जमाया, तो इनको खत्म करने के लिए पूरे पॉप्स ने यह फतवा दे दिया पूरे यूरोप के अंदर कि अब इन लोगों ने अपने इलाकों को छीनना शुरू कर दिया है, अब हम खामोश रहेंगे तो पूरे इलाके हमसे चले जाएंगे। तो पूरे यूरोप को बाबाओं ने फतवा दिया कि सब जमा हो जाएं, जमा होके इन लोगों पर टूट पड़े और जितने भी बंदरगाहों को इन्होंने हमसे छीना लिया है उसे वापस लेने का टाइम आ गया है। तो पूरा यूरोप उमंड आया। अब इत्तेफाक से हुआ है कि खैरुद्दीन बरबरोसा, जो छोटे भाई बड़े भाई बाबा अर्रुज, वो तिलमिसान में रहे, खैरुद्दीन बरबरोसा एक दूसरे मिशन में चले गए थे। अब अचानक ये लोग मुसलमानों पर टूट पड़े, लगभग 40,000 की तादाद में आए थे और मुसलमानों के इस ताल्लुक से पूरी तफसील मालूम नहीं थी। अचानक आदम के और अचानक सिटी में दाखिल हो गए और सिटी में जब ये दाखिल हुए, जितने भी मुसलमान जो भी नजर आता सबको उन्होंने मौत के घाट उतार दिया। एक दिन में लगभग 12,000 से ज्यादा मुसलमानों को इन्होंने कत्ल कर दिया। बहुत ही भयानक वाकया पेश आया जिसे मुसलमानों को बहुत नुकसान हुआ। लेकिन ये जो बाबा अर्रुज थे, इन्होंने बड़ा ही डटकर मुकाबला किया और किले में अपने लोगों के साथ रहे और आखिर दम तक लड़ाई लड़ी। जब किले को फतह नहीं कर पाए, इतनी ताकत होने के बावजूद बाबा अर्रुज को बाहर नहीं ला पाए, तो वहां के ईसाई बादशाह ने यह पेशकश की कि अगर तुम बाहर आ जाओ अपने लोगों के साथ, हम तुम्हें छोड़ देंगे, तुम समंदर में कहीं और चले जाओ, हम तुम्हें छोड़ देंगे अगर तुम बाहर आ जाओ, अगर बाहर नहीं आएंगे तो हम लड़ते रहेंगे आप। लेकिन लड़ा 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 लड़ नहीं पाए, बाहर निकाल नहीं पाए। आखिरकार बाबा अर्रुज ने कहा कि मैं आपकी इस पेशकश को मानता हूं, अब मैं निकलने के लिए तैयार हूं, मेरे लिए रास्ता तैयार करो। तो ये ईसाइयों ने शुरू में रास्ता खोला। जब बाबा अर्रुज अपने लोगों के साथ निकलकर उस रास्ते में चल रहे थे तो इन्होंने गद्दारी की, अचानक इन्होंने घेर लिया और बाबा ने आकर कहा कि हम तुम्हें छोड़ने वाले नहीं हैं, हम तुम्हें खत्म करेंगे। तो अचानक एक बहुत हजारों की तादाद, छोटी सी नफरी जिनकी तादाद 50-60 के आसपास थी, उस पर टूट पड़ती है। इसमें पूरे के पूरे शहीद कर दिए जाते हैं। इस लड़ाई में बाबा अर्रुज शहीद कर दिए जाते हैं। ये 1518 के आसपास का वाकया है, जो बहुत ही अलमनाक वाकया था। और इस लड़ाई, इस मारके के बाद खैरुद्दीन बरबरोसा ने अब उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि ये पूरे जमा होकर इस हद तक नुकसान पहुंचाते हैं तो इनका मुकाबला कैसे करना चाहिए। इसके बाद बाकायदा 1520 के बाद एक जबरदस्त स्ट्रैटेजी बनाते हैं, जिसकी वजह से एक जबरदस्त लड़ाई पेश आती है जिसे मारके बरूजा कहते हैं। ये 1530 के आसपास ये लड़ाई होती है। अब ये लड़ाई थी जो पूरे तारीख की एक बहुत बड़ी टर्निंग पॉइंट थी।
इस लड़ाई के बाद ईसाइयों की पूरी डोमिनेशन खत्म हो गई। अब यह लड़ाई कैसे हुई, और ईसाई 60,000 की तादाद में आए थे और 600 कश्तियां लेकर पहुंचे। जब खैरुद्दीन बरबरोसा ने इनकी इस तादाद को देखा, अपने साथी से कहा कि इंशाअल्लाह हम इस लड़ाई को जीतेंगे। उनके साथी ने कहा कि यह चूंटियों जैसी तादाद है, समंदर में इससे बड़ी लड़ाई इससे पहले कभी लड़ी नहीं गई। समंदर में कश्तियों में सबसे बड़ी लड़ाई है मारके बरोजा, इसे याद रखिए आप। यह मारका पेश आया और जब खैरुद्दीन बरबरोसा ने इन्हीं इतनी बड़ी तादाद देखी, इनके साथ जो मुजाहिदीन थे इस तादाद को देखकर उनके कलेजे मुंह को आ गए, कहा कि इससे बड़ी लड़ाई हमने कभी लड़ी नहीं। और कश्तियां 600 की कश्तियां हैं और हर किस्म की जरूरत उनकी पूरी हुई है और पूरा यूरोप जमा हुआ है और बड़ी तेजी से आ रहे हैं, और खैरुद्दीन बरबरोसा और उनके साथियों के पास ऐसी कोई तैयारी नहीं है। उनके पास नॉर्मल सी कश्तियां हैं और उनके पास नॉर्मल लड़ाई के सामान है, लेकिन एक चीज थी उनके पास जिसकी वजह से अल्लाह ने उन्हें जीत दी। वो चीज क्या है और लड़ाई कैसे शुरू हुई और कैसे खत्म हुई, ये लड़ाई की वजह से उसके बाद के आने वाले 400 साल तक कभी भी ईसाइयों ने मुसलमानों के इन इलाकों की तरफ नजर उठाकर भी नहीं देखा, और मेडिटेरियन सी के अंदर इनका जो डोमिनेशन था बिल्कुल खत्म कर दिया गया। और खैरुद्दीन बरबरोसा कैसे वफात पाते हैं और कैसे उन्हें उस वक्त के खलीफा बुलाकर बहुत सारे इलाके के गवर्नरी पेश करते हैं, बहुत सारे इलाकों में वजीर बनाना चाहते हैं, खैरुद्दीन बरबरोसा ने क्या जवाब दिया, इंशाल्लाह ये पूरी तफसील मैं कल की मजलिस के लिए रखता हूं। मैंने कोशिश की कि बहुत सारी बातें आपके सामने लाएं, लेकिन चूंकि ये अगर शुरू करेंगे तो वक्त ज्यादा हो जाएगा, तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप कल वक्त मुकर्रर पर आइए इस मारके के ताल्लुक से सुनने के लिए, जो तारीख का सबसे बड़ा मारका, तारीख की सबसे बड़ी लड़ाई समंदर के अंदर, इसकी तफसील जानने के लिए इंशाअल्लाह कल हम जमा होंगे। हाज़ा बिल्लाही तौफीक व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौज़ू के मुताल्लिक कुछ पूछना चाहें पूछ सकते हैं इंशाअल्लाह। बरबरोसा का मतलब क्या है, देखिए बरबरोसा ये बाबा रोसा, रोसा कहते हैं लाल रंग को, तो ऐसा आदमी जो अपनी दाढ़ी में लाल रंग रखा हुआ है, लाल रंग वाला दाढ़ी वाला, ये माना इसका है। क्योंकि ये दोनों भाई मेहंदी लगाते थे तो इनकी दाढ़ियाँ गोल्डन नजर आती थी, और इनकी जो मैं आपको बताया इनका जो फ्लैग था वो भी गोल्डन था, तो इसलिए पूरे यूरोप के अंदर ये बरबरोसा के नाम से मशहूर हुए, और इसीलिए हिटलर ने इस नाम का इंतखाब किया। चूंकि आज भी याद रखते हैं, हमें ना हमें बरबरोसा मालूम है ना हमें रोस मालूम है, कुछ भी नहीं मालूम है ना, लेकिन यूरोप जानता है, वो हमारी पूरी तारीख जानता है, वो हमसे ज़्यादा हमारी तारीख पढ़े हुए हैं, हमसे ज़्यादा हमारे हीरोज को जानते हैं। अब उसकी हिटलर को क्या ज़रूरत आई कि बरबरोसा का नाम रखें, क्योंकि वो जानता है यूरोप आज भी बरबरोसा के नाम से डरता है। ऑपरेशन बरबरोसा रखें तो यूरोप के अंदर आज भी इनके जो बड़े लोग हैं उनकी खलबली मच जाती है, तो वो डराने को मेंटेन करने के लिए उसने 1942 में अपने ऑपरेशन का नाम बरबरोसा रखा। वल्लाह वाला सवाल ये कर रहे हैं कि कोई खलीफा कोई बादशाह ने उनकी मदद क्यों नहीं की, मैंने आपको बताया ये इंडिविजुअल मेहनत थी इसीलिए ये स्पेशल है। अगर कोई गवर्नमेंट इन्वॉल्व हुई, गवर्नमेंट ने इन्वेस्ट किया, अलग बात है, लेकिन इनकी शुरुआत बिल्कुल फर्दी इंफरादी कोशिश थी। इन्हें बाकायदा उस्मानियों से मदद मिली, कल आप तफसील सुनेंगे कि उस्मानियों ने कैसे मदद की, और ये असल में ये दोनों भाइयों ने उस्मानी सल्तनत की नुमाइंदगी की, वो असल में ओटमन एम्पायर्स के रिप्रेजेंटेटर्स थे, बाकायदा पूरे खलीफा जो थे उनकी मदद करते हैं, पूरी तफसील इंशाल्लाह कल की मजलिस में आएगी इंशाल्लाह। हाँ सवाल ये कर रहे हैं कि गीबत करने से रोज़ा टूटता है नहीं टूटता है, देखिए गीबत फिजाती ही एक बहुत बड़ा गुनाह है, बड़े गुनाहों में से शुमार होता है। अल्लाह ने कहा युहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीही मैतन फकरहतुमु, गीबत तो ऐसा है कि एक भाई अपने दूसरे भाई की मैयत का गोश्त खा रहा है, तो ये बहुत ही गलत चीज़ है, इसे नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसका माना ये नहीं कि ये करने से रोज़ा टूट जाता है। रोज़ा टूटता है अगर आपके पेट में कोई गिज़ा चले जाए मुँह के ज़रिए से, या फिर आपके जिस्म में से ज़्यादा खून निकल जाए, इससे आदमी का रोज़ा टूटता है, वरना इसके अलावा दूसरी चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता है। तो गीबत करने से रोज़ा नहीं टूटता, अलबत्ता गीबत करने का गुनाह तो उसे झेलना पड़ेगा। वल्लाहु आलम।
सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।